चिंटू, भालू और बंदर गर्मी से परेशान हो गए थे। तभी आसमान से एक फ्रिज नीचे गिरता है और फ्रिज को देखकर तीनों हैरान हो जाते हैं। तभी फ्रिज का डोर खुलता है और उसमें से एक छोटा पेंगुइन बाहर आता है। पेंगुइन की क्यूट हरकतें देखकर वो भालू को बहुत प्यारा लगने लगा था। भालू पेंगुइन के लिए अच्छा फ्रूट लाता और उसके साथ खेलता भी था। भालू पेंगुइन की वजह से चिंटू और बंदर को भी मारता था। भालू का इतना प्यार देखकर चिंटू और बंदर से रहा नहीं जा रहा था, इसीलिए वो पेंगुइन को फ्रिज में डाल के जोर से हवा में फेंक देते हैं। चिंटू और बंदर पेंगुइन को फेंक के खुश हो ही रहे थे, तभी आसमान से एक बड़ा सा फ्रिज नीचे गिरता है और उसमें से बहुत सारी पेंगुइन बाहर आती है। यह देखकर चिंटू और बंदर की आंखें फटी की फटी रह जाती है। आपका सबसे फेवरेट एनिमल कौन सा है, हमें कमेंट में जरूर बताना।